तो यार क्या हो अगर बाइकों की दुनिया का राजा कहे जाने वाले यानी कावासाकी निंजा H2R को BMW की S1000RR से एग्जॉस्ट साउंड में भिड़ा दिया जाए। क्योंकि देखो यार कावासाकी निंजा H2R दुनिया की सबसे पावरफुल बाइकों में से एक है, जिसके एग्जॉस्ट साउंड मात्र से ही कांच का ग्लास भी टूट जाता है। और वहीं दूसरी तरफ है अपने स्पीड और पावर से लोगों को दीवाना बनाने वाली BMW की S1000RR। लेकिन अगर दोनों को आपस में कंपेयर किया जाए तो किस बाइक का साउंड ज्यादा पावरफुल है, चलिए देखते हैं। बट हाँ, जैसे ही आपकी फेवरेट बाइक जीतेगी तो वीडियो को लाइक करके और कमेंट में बताना कि आपकी फेवरेट बाइक कौन सी है, और हाँ चैनल को भी सब्सक्राइब कर लेना।